वेलकम बैक टू माय चैनल आयुर्वेदा एंड इन्फॉर्मेटिव चैनल। एज यू नो मैं हूँ ममता। बहुत सी बीमारियों के साथ साथ अमलतास हमारे एक स्ट्रेस मार्क, जी हाँ, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है प्रेग्नेंट लेडी के लिए। माँ बनने का सुख तो सभी प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन साथ साथ माँ बनने के बाद जो लंबे समय तक चलने वाली जो परेशानियां हैं, स्ट्रेस मार्क हैं, उनसे कैसे निजात पाई जाए। घबराने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, अमलतास की पत्तियों का रस पीसकर, जी हाँ, इन पत्तियों को गर्भवती स्त्रियां अपने स्ट्रेस मार्क या धारियों जहाँ भी निशान है उस स्थान पर लगाएं, आपको तुरंत फायदा होगा। आपने नाम सुना होगा अमलतास। अनेक स्थान पर देखा जाने वाला ये पेड़ ज़्यादातर सड़क के किनारे खड़ा रहता है। जी हाँ, इसके पीले पीले फूल बहुत ही आकर्षित करते हैं, बहुत ही मनमोहक होते हैं, गुच्छों में खिलते हैं, इन दिनों खिले हुए हैं। इन फूलों के घरों में सजावट के लिए भी उपयोग किया जाता है। हमारे आयुर्वेद में इसके फूलों से लेकर पत्ती, जड़, तना, सभी पंचांग का आयुर्वेदिक औषधियों के रूप में प्रयोग किया जाता रहा है समय समय पर। जैसे आपको इसकी फलियां दिख रही हैं, जी हाँ, इसकी फली, सूखी हुई फली ना हो तो आप सुखा लीजिए, तो इसे जलाकर इसकी भस्म को आप शहद के साथ मिलाकर बच्चे को चटाएं तो उसको खांसी और जुकाम संबंधी परेशानी नहीं होगी। जानते हैं अमलतास का उपयोग और किन किन चीज़ों में कर सकते हैं? बहुत सारी बीमारियों में अमलतास का उपयोग किया जाता है। जी हाँ, बुखार में, पेट की बीमारियों में, त्वचा रोग संबंधी, खांसी, टीबी, हृदय रोग आदि में भी इसका लाभ उठाया जा सकता है। इतना ही नहीं, अमलतास के फायदे और भी, जिसकी जानकारियाँ पाकर आप लाभ तो उठाना ही, साथ ही मैं कहती हूँ कि आयुर्वेद अपनाइए। जी हाँ, आयुर्वेद अपनाइए। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। बस क्या है, बहुत से प्राचीन ग्रंथों में इसका उल्लेख मिलता है, विवरण मिलता है। इसके वृक्ष पहाड़ियों पर होते हैं, मालाबार के स्वर्ण फूलों को से शोभा बढ़ाते रहते हैं। मार्च और अप्रैल के उसमें पत्तियां झड़ जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी नई पत्ती आ जाती है। और इसके फूल बहुत ही मनमोहक है। जी हाँ, इसके फूल बहुत ही प्यारे, आप देख रहे हैं कितने गुच्छों में खिला हुआ है ये। तो जब पहली बार मेरा इस पेड़ से सामना हुआ तो इस फूल के थ्रू ही हुआ था। जी हाँ, बहुत साल हो गए, जब मैं काफ़ी छोटी थी, मैं इसके फूल को देख के आकर्षित हो गई और मैंने कहा ये पेड़ है किस चीज़ का। मैंने इस पेड़ के बारे में जानकारी जुटानी शुरू की। ये पेड़ बहुत ही सालों से मेरा पसंदीदा पेड़ रहा है। तो चाहती हूँ कि ये पेड़ आप सबका भी पसंदीदा बन जाए, क्योंकि जो मैं अब इसके फायदे बताने जा रही हूँ आप लोगों को, उसे जानने के बाद आप भी इसके पसंद करने लगेंगे और इसका फ़ायदा उठाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। ये नाम इतने सारे हैं, अमलतास, सोनाहाली, सियरलाटी, जिसमें इसको कहते हैं केशिया, गोल्डन शावर, इंडियन लेबनम, जी हाँ, और परजिंग स्टिक, परजिंग केशिया, जी हाँ, बहुत सारे नाम। संस्कृत जो नाम है इसके, आर्गवध, राजवृक्ष, जी हाँ, संपाक, चतुरंगुर, जी हाँ, आर्यवत, व्याधिघात, कृतमाल, सुवर्णक, कांतिकार, परिव्याध, दुमोत्पल, दीर्घफल, स्वर्णिंग, स्वर्णफल। तो इसके बहुत सारे नाम हैं। अगर मैं इसके नाम गिनवाना शुरू कर दूंगी, सोनारो, कंकेमरा, सोनारी, अमलतास, गर्मीलो, तो इसके फ़ायदे बताने के लिए समय ही नहीं बचेगा, क्योंकि इतना बड़ा वीडियो नहीं बना सकते हैं हम। फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा देखना ना भूलें। ना कि अमलतास क्या है, देश विदेशों में हजारों नामों से जाने वाला ये वृक्ष बहुत ही महत्वपूर्ण औषधियों का भंडार है। ठीक करने के लिए अमलतास फल का मज्जा, पीपली, जड़, हरित की, कुटकी और मोथा के साथ बराबर भाग में मिलाकर इसका काढ़ा बनाकर पिलाने से ज्वर शांत हो जाता है। तास के पत्तों का गाय के दूध के साथ पीसकर लेप करने से नवजात शिशु के शरीर पर होने वाले फुंसी, फोड़े, छाले इत्यादि से निजात मिलती है। कई बार ऐसा होता है नाक के अंदर फुंसियाँ हो जाती हैं, क्या लगाएं? हम कोई दवाई लगाना नहीं चाहते हैं। जी हाँ, लेकिन अमलतास की जो है पीसकर, इसकी पत्तियों को पीसकर आप उन फुंसियों पर लगा सकते हैं। कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी और आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। अमलतास, चमेली तथा करंज के पत्तों को गाय के मूत्र के साथ पीस लें और इसे घाव पर लेप करें। आपका पुराने से पुराना जख्म, घाव ठीक हो जाता है। जी हाँ, आपके शरीर में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, अमलतास की 10-15 ग्राम जड़ या जड़ की छाल या को दूध में उबालें और इसे पीसकर लेप करने से
जलन ठीक हो जाएगी। जी हाँ, कंठ रोग आदि समस्याओं में अमलतास की जड़ को चावल के पानी के साथ पीस लें और इसे सुंघाने या लेप करने से कंठ रोग में लाभ होता है। टॉन्सिल वगैरह बन गए हैं, कफ की समस्या है आपको, और अमलतास का पानी पीने से आराम मिलता है। टॉक्सिन्स में जब दर्द हो रहा है तब 10 ग्राम अमलतास की जड़ की छाल को थोड़े जल में पकाएं और बूंद बूंद कर मुंह में डालते रहने से आराम मिलता है। के इलाज के लिए और भी अमलतास का मैंने आपको फली तो बताई ही थी, इसके जो फल लगता है उसको सुखा कर रख लीजिए घर में, उसको जलाकर उसकी राख बना लीजिए और उस राख को शहद के साथ मिलाकर छोटे बच्चों को आप चटा सकते हैं बेफिक्र होकर। इसके अलावा आप 5-10 ग्राम गिरी को पानी में घोटें, उसमें 3 गुना चीनी का बूरा डालें और इस काढ़े को चाशनी बनाकर चटाने से भी खांसी में आराम मिलेगा। भयानक खांसी है, जी हाँ, अमलतास का फल, मज्जा, पीपली, जड़, हरित की कुटकी एवं मोथा को बराबर मात्रा में मिलाएं और इसका काढ़ा बनाकर पिएं। इससे कफ वाली खांसी में लाभ होगा। जैसी समस्याओं में जहां सांस नहीं ली जाता, स्वतंत्र विकार हो जाता है, जी हाँ, उसको भी ठीक करने के लिए अमलतास के गूदे का काढ़ा बनाकर पिलाने से इस बीमारी में लाभ होता है। अभी हम देखते हैं कि अचानक बच्चों के पेट में दर्द हो जाता है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, नहीं पता चलता। उसमें अमलतास की मज्जा को पीसकर बच्चों की नाभि के चारों तरफ लेप कर दें, इससे पेट के दर्द में आराम मिलेगा। आपको कब्ज है, जी हाँ, 2-3 पत्तों में नमक और मिर्च मिलाएं, काली मिर्च मिलानी है दोस्तों, ये नहीं कि आप उठाकर लाल मिर्च मिलाकर खाने लगें और फिर हमसे शिकायत करने लगें। जी हाँ, इसे खाने से आपका पेट साफ हो जाएगा। इनकी पत्तियों को चबा चबा कर आप खा लें, आपकी कब्ज दूर हो जाएगी। अगर फिर भी कब्ज ठीक ना हो तो 10 से 20 ग्राम गूदे को रात में 500 मिलीलीटर पानी में भिगो दें, इसे सुबह मसल कर छान कर पी जाएं, पेट साफ हो जाएगा और गंदगी बाहर। के रोगियों के लिए 4 वर्ष से लेकर 12 वर्ष तक के बच्चे के शरीर में जलन हो रही है या आंतों की बीमारी से परेशान है, उसे अमलतास की मज्जा 2-3 नग मुनक्का के साथ देना चाहिए, इससे लाभ होता है। अमलतास के फूलों का आप गुलकंद भी बनाकर सेवन कर सकते हैं, उससे भी आंत के विकारों में लाभ होता है। जी हाँ, ज्यादा समस्या है, आपका पाचन तंत्र गड़बड़ है, तो अमलतास की मज्जा, पीपली और जड़ और हरित की कुटकी, मोथा को बराबर मात्रा में भिगाएं और इसका काढ़ा बनाकर पिएं। इससे आपके पाचन तंत्र संबंधी सभी विकार दूर हो जाएंगे और भूख लगनी शुरू हो जाएगी। अगर फ्रेंड्स तब भी आपकी दिक्कत नहीं दूर होती तो इस समय फूलों का सीजन है, इसका फूलों का आप गुलकंद बना लें। जी हाँ, इसी तरह 10 से 20 ग्राम अमलतास के फूलों का गूदा भी ले लें, उससे मुनक्का के साथ मिलाकर सेवन करें, तब भी कब्ज ठीक हो जाएगी। लेकिन अश्वगंधा अमलतास के कच्चे फलों का चूर्ण लें, इसमें 1/4 भाग सेंधा नमक मिला लें और नींबू का रस मिलाकर सेवन करने से भी कब्ज में आराम हो। बवासीर, जी हाँ, बवासीर में अमलतास, चमेली, करंज के पत्तों को गाय के मूत्र में पीसकर इसको बवासीर के मस्सों पर लेप करें। जी हाँ, इससे बवासीर में लाभ। पीलिया के रोगियों के लिए, जी हाँ, अमलतास के फल का गूदा लें, इतना ही गन्ने का रस लें, भूमि, कुसमांडा या आंवले के बराबर भाग में रस लें। जी हाँ, इन तीनों का रस बराबर बराबर मात्रा में लेने पर 2-3 दिन के अंदर ही पीलिया रोग में लाभ हो जाएगा। इसीलिए कहती हूँ, हमारे पास आसपास खड़ा हुआ कोई भी पेड़, कोई भी पौधा बेकार नहीं है। मधुमेह के रोगियों के लिए 10 ग्राम अमलतास के पत्तों को 400 मिलीलीटर पानी में पकाएं, जब काढ़ा 1/4 रह जाए तो इसका सेवन करें, इससे मधुमेह या डायबिटीज में काफी फायदा होता है। अमलतास से पुरुषों में होने वाली बीमारी हाइड्रोसील, जी हाँ, विकार में भी लाभ होता है। अमलतास के पेड़ के कई फायदे हैं। जी हाँ, 15 ग्राम अमलतास के फल का गूदा लें और 100 मिलीलीटर पानी में उबालें, जब पानी 25 मिलीलीटर शेष रह जाए तो इसे गाय का घी में मिलाकर उस स्थान पर लगाएं या हाइड्रोसील के बढ़ने की परेशानी से आप में आराम होगा। गठिया की बीमारी में, जी हाँ, 5 से 10 ग्राम अमलतास की जड़ 250 मिलीलीटर दूध में उबालें, इसे देने से गठिया वालों में लाभ मिलता है। आपकी जो गठिया की समस्या है उसमें लाभ मिलेगा और आपको चलने फिरने में आसानी होगी। अमलतास के 10-15 पत्तों को गर्म करके भी पट्टी बांध सकते हैं गठिया वाले स्थान पर, इससे आपको फायदा हो। जोड़ों पर इसके फल के गूदे को भी आप लेप कर सकते हैं, उससे भी आपको आराम मिलेगा। किसी को चेहरे का लकवा हो गया है तो अमलतास का उपयोग करना ना भूलें। अमलतास के 10-15 पत्तों को गर्म करके उनकी पट्टी को बांधने से चेहरे के लकवे में लाभ होगा।
होगा और रोगी को आराम मिले। ताश के जड़ और पत्तों को पीसकर खुजली वाले स्थान पर या चर्म रोगों पर या कुष्ठ रोग पर भी लगाएंगे तो उससे भी आपको लाभ। स्किन की परेशानी रहती है, फोड़े फुड़ से रहते हैं, दांत खुजली होती है, उनके लिए है फ्रेंड्स, पहले शरीर पर सरसों के तेल की मालिश करें और अमलतास, मकोई तथा कनेर के पत्तों को छाछ के साथ पीसकर इसे प्रभावित अंगों पर लेप करें। इसके अलावा कांजी के पत्तों को पीसकर भी आप लेप कर सकते हैं। इससे कुष्ठ रोग, दांत खुजली जैसी समस्याओं में लाभ होता है। स्त्रियों के पैरों में बिवाई पड़ जाती हैं और महिलाओं के पैरों की एड़ियां फटने पर बहुत ही ज्यादा तकलीफ देह होता है। अमलतास के पत्तों का पेस्ट बनाकर एड़ियों पर लगाएं, इससे आपकी एड़ियां नहीं फटेंगी। ताश का प्रयोग उतनी मात्रा में करना चाहिए जैसे काढ़ा है 20 से 40 मिलीलीटर, फल मज्जा और विचयनाथ में 15-20 मिलीग्राम, इससे ज्यादा नहीं दोस्त। चिकित्सकों की परामर्श के द्वारा ही करें। अगर ज्यादा कर रहे हैं तो जो मात्रा बताई गई है वही लें, इससे ज्यादा मात्रा में आप इसका प्रयोग ना करें। ताश के पेड़ के अनगिनत फायदे हैं। इस पेड़ के निम्न हिस्सों का प्रयोग में लाया जा सकता है, जैसे पत्तों का, फूल का, बीज का, जड़ का, तने की छाल, फलों का गूदा। अब आप कहेंगे अमलतास पाया कहाँ जाता है? अमलतास तो सड़क के किनारे कहीं भी मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, मैंने तो अस्थमा के रोगियों के लिए, सांस संबंधी रोगों के लिए भी इसकी छड़ को पकाकर, उसकी छाल को पकाकर पीते हुए लोगों को देखा है और उन्हें ठीक होते हुए भी देखा है। सांस रुक रही है, सांस नहीं आ रहा है, इतनी ज़्यादा सांस की समस्या है दोस्तों। मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेकर आती रहूँगी। ये पौधे हमारे पास आसपास खड़े होते हैं, कहीं पार्क में, कहीं सड़क के किनारे। इस पौधे की पहचान कर लीजिए। ये गुच्छेदार मनमोहक फूल, इतना सुंदर फूल, इसका गुलगंध बनाना मैं आयुर्वेदिक तरीके से हो सकता है मैं लेकर आऊं और फिर आपके लिए उसकी रेसिपी लेकर आऊंगी। जी हाँ, ताकि शुगर वाले पेशेंट भी इसे खा सकें। मेरे चैनल